घुमानी घुमाए तो गोली की वजह है वो। इतना दिमाग क्यों लड़ा? हां जो जगह से लड़ाई है तू देख करके देख समझ बात का बड़े को ले टेंशन ले रहे हैं। साइकिल की फैक्ट्री खोल ला लगा के गोली न दे इतने दिमाग पर बहुत देर चलता है। बोल रहा हूं हां काम की जगह जो काम करे कोई भी चीज इसके चलाए में उस दिमाग लगा ताकि तेरी जिंदगी सुधरे। दिमाग रहे और सीधे ले सारा की चला दो दिमाग। बस बात तो खाली सीट थी नीचे नीचे की। भैया फ्री हो गए ना, उसके हैंडल में है ना एक छोटा सा वो लगा दो भीतर को कपड़े टाइप में। सब की मिला के जाओ, कपड़ा लगा ले भाई बीच में, कपड़ा कोई चमड़ा लगा दे। बस अंकल जान डाल दिया आपने इसमें साइकिल में, चलन जोगी ना आती है। या कैसा क्या कई साल खड़ी है बेचारा, टायर में खड़ा की खराब हो गया। जो पहली काट की इधर ले टायर में सही रहेगा, इस बार जान की तो टायर में काट के दबती है। भाई इसने खुल जाऊंगा तो इसने खुलवा के ले जाऊंगा किधर। राम भाई तेरी दो बार लेनी पड़ेगी वो स्पेशल है। और ये गोली नहीं छोटी वो दे दी, आ दो बड़ी दे दी। राजा बचा के बड़ी कनेक्ट खोल कर डाल दे, फिर तो दूर में डाल दे, मतलब बात बता दे। ठीक है ओए श्री बता दे क्या लिखना नजरा बताने वाला चीज तो कर दे, वो कर बता दे ये बस भी बोले डब्बी ले दे तो का डालो हां जब मैं सब कुछ ला रहा बता दिए सेठ ने तू समझा कर तू तेज कर मार सुने राजा बता दे वो कोई ना बोलो देखिए भाई उसके वो देखिए पर हम लोग देखा काम होगा बता दे बता दे बैठ गया और मैं क्या बुझ रहे थे सामान खिलाओ, ये चिमटा में गड़बड़ है यो गलवाना कर आप वो चिमटा और बोल कर दे अब थोड़ी थोड़ी कटोरी पूरा सेट कर आ जाएगा जो कमी हो बताओ और बोलो अरे हां गाड़ी गाड़ा ये समय यार टीप में हो ना कर टीप में गड़बड़ वो तो ट्यूब खराब हुई था, ट्यूब में नहीं कर जाएगी और कि में ट्यूब पे नहीं भागती गवर्नमेंट गाइड करना है बेटा करना है टेंशन बाकी और काम का तो गाड़ी है उसके बाद ठीक कर वो कुछ है ना यार बाकी तो यार करते हैं चैलेंज करते हैं सारी बात बनाना पड़ेगा देखो ये करते हैं वो लिया करते हैं 1 मिनट है दियो अरे भैया अरे जल्दी ला
मैंने ये क्या करूँ पर इनकम नक्की जी होगी तेरी वाली सही। तो बस यहाँ लगी तेरी वाली छुई सीट भी आ रही है पट्टे ली उरे थे तो हैं? उरे थे तो तू टेंशन ले साला ने दे तेरी वाली में तो गलवा रखी है सीट ऊपर नहीं है। ये दूसरी गलवाई डिब्बा भी खराब कर रखी है।